Next topic is chlorine. Okay, so we will study about the preparation of chlorine and physical as well as chemical properties of chlorine. So how will we prepare chlorine? So by the action of any chloride salt, when react with sulfuric acid along with MnO2. Okay, so it will produce MnCN2 plus CN2 plus NaHSO4 plus H2O. Okay, so chlorine will be produced with MnO2. So MnO2 with HCl and form MnCN2 plus Cl2 plus H2O. Okay. So these are the methods for the preparation of chlorine. One more method is also for the preparation of chlorine, that is if KMnO4 react with HCl and it will form MnCl2 plus Cl2 plus H2O. Okay, so KMnO4 से भी हम chlorine prepare कर सकते हैं. By these methods, if you want to prepare chlorine in small amount, okay, तब तो आपको ये applicable है. But if you want to prepare chlorine in large amount or manufacturing of chlorine, so by Bacon's process chlorine will be manufactured. Okay, Bacon's process or methods. Okay, इससे भी हम chlorine manufacture कर सकते हैं, means जब आपको large scale पे चाहिए. So HCl when react with air in presence of copper chloride at 753 Kelvin temperature, so you will get chlorine plus water. So this is the manufacturing. Manufacturing of chlorine. One more method, by electrolysis of brine. Brine means aqueous solution of NaCl. Okay, brine क्या है? NaCl का aqueous solution. So brine की electrolysis करने पे भी आपको chlorine मिलेगी. So anode chlorine liberated. Okay, so anode क्या है? Positive terminal. In electrolysis में positive terminal को हम anode कहते हैं. Okay, so वहां पर क्लोरीन लिबरेट होगी. सो दीज टू मेथड्स फॉर द मैन्युफैक्चरिंग ऑफ क्लोरीन. नाउ कम टू द फिजिकल प्रॉपर्टीज ऑफ क्लोरीन. सो फिजिकल प्रॉपर्टीज, सो क्लोरीन इज ग्रीनिश येलोइश ग्रीन गैस एंड इट इज इजीली लिक्विफाइड एट रूम टेम्परेचर. ओके, एंड इट्स बॉइलिंग पॉइंट इज 239 केल्विन. मीन्स ये रूम टेम्परेचर के नीचे ही ये बॉइल हो चुके, दैट्स व्हाई वी गेट chlorine as in gaseous state. Okay, so gaseous state में exist करे, and when we liquefy the chlorine gas, so we will get yellowish liquid. Okay, थोड़ा सा एक fluorescent type का liquid दिखता है. ठीक है, and it has suffocating odor and pungent smell. So it is greenish yellow gas and suffocating as well as pungent smell it has. Clear it? Now chemical properties of chlorine. Okay, so in chemical properties, chlorine is electronegative and chlorine has non-metallic character as well as it is electronegative. So it will react with most of the metals and form chlorides. Okay, when it react with metals, so it will form generally ionic compounds. But in previous section we discussed that if any metal having more than one oxidation state, so higher oxidation state having halides or chlorides will be more covalent as compared to lower oxidation states chloride. Clear है? तो ये metal से reaction करके chloride बनेगा,
ये नॉन मेटल से भी रिएक्शन करेगा, ठीक है। क्लोरीन जो है वो नॉन मेटल से भी रिएक्शन करती है। मेटल से कैसे रिएक्शन करेगी देखते हैं। Al plus Cl2 AlCl3, ओके। आप इस रिएक्शंस को बैलेंस कर लीजिएगा, मैं स्केलेटन लिख रही हूँ। सोडियम प्लस क्लोरीन, सो इट विल फॉर्म NaCl, लाइक दैट ना। सो मेनी रिएक्शन यू नो, मेटल विद क्लोरीन, क्लियर है। एंड नॉन विथ नॉन मेटल्स, सो इट रिएक्ट विथ नॉन मेटल ऑल्सो, सल्फर प्लस क्लोरीन S2 Cl2, फॉस्फोरस प्लस S8 Np4 ना, फॉस्फोरस प्लस क्लोरीन इट विल फॉर्म PCl3, एज वेल एज समटाइम्स ऑन गिविंग कंडीशन इट विल प्रोड्यूस PCl5 ऑल्सो, PCl5 भी बनाते हैं। तो ये नॉन मेटल से भी रिएक्शन कर रहा है और मेटल से भी रिएक्शन कर रहा है, क्लियर है। एंड क्लोरीन हैज हाई एफिनिटी टुवर्ड्स हाइड्रोजन, क्लोरीन हाइड्रोजन से भी बहुत ज्यादा एफिनिटी रखता है, ओके। इवन इट विल रिट्रीव द हाइड्रोजन फ्रॉम सम कंपाउंड्स लाइक हाइड्रोजन प्लस क्लोरीन, ओके। सो इट विल फॉर्म HCl, सिंपल, बहुत आसान से रिएक्शन, आसानी से बहुत रिएक्शन होती है, ठीक है। एंड क्लोरीन रिएक्ट विद H2S, सो इट विल रिमूव हाइड्रोजन फ्रॉम H2S एंड फॉर्म HCl। इवन इट दिस रिएक्ट विद हाइड्रोकार्बन ऑल्सो, ओके। ये हाइड्रोकार्बन से भी रिएक्शन करेगी एंड इट कन्वर्ट, हाइड्रोकार्बन कन्वर्टेड इनटू कार्बन प्लस HCl, ओके। सो दीज रिएक्शन शोज द एफिनिटी ऑफ क्लोरीन टुवर्ड्स हाइड्रोजन, क्लियर है। एंड द नेक्स्ट रिएक्शन इज इंपॉर्टेंट फॉर यू बिकॉज इट इज कॉन्सेंट्रेशन डिपेंडेंट रिएक्शन, ओके। व्हेन क्लोरीन रिएक्ट विथ अमोनिया, ठीक है, सो देर आर टू कंडीशन। फर्स्ट कंडीशन में या तो अमोनिया एक्सेस में होगा, ठीक है, या फिर क्लोरीन एक्सेस में होगा, ठीक है। दो कंडीशन में हमें अलग अलग प्रोडक्ट मिलेंगे, क्लियर है। सो रिएक्शन विथ अमोनिया, अमोनिया इन एक्सेस एंड इट रिएक्ट विद क्लोरीन, सो इट विल फॉर्म अमोनियम क्लोराइड एंड नाइट्रोजन गैस, ओके। बट इफ यू विल टेक क्लोरीन इन एक्सेस, सो इट विल प्रोड्यूस NCl3 प्लस HCl, ओके। क्लियर है, इस रिएक्शन को देख लीजिए। जब अमोनिया एक्सेस में है तो NH4Cl फॉर्म होगा, जब क्लोरीन एक्सेस में है तो NCl3 फॉर्म होगा, ओके। NCl3 वैसे भी बड़ी मुश्किल से बनता है बिकॉज नाइट्रोजन हैविंग स्मॉल साइज एंड सच अ लार्ज साइज ऑफ क्लोरीन विल एग्जिस्ट मतलब स्मॉल साइज नाइट्रोजन, ओके। सो ये तो वैसे भी बहुत कम स्टेबल है, फिर भी हमें यदि बनाना है तो हम इस कंडीशन में प्रिपेयर कर सकते। नेक्स्ट, अमोनिया विल रिएक्ट विथ NaOH, रिएक्शन विथ हमें NaOH से रिएक्शन देखना है। देर आर टू कंडीशंस व्हेन क्लोरीन रिएक्ट विथ NaOH, NaOH प्लस क्लोरीन, ये क्या है, कोल्ड एंड डायल्यूट, ओके। कोल्ड एंड डायल्यूट NaOH रिएक्ट विथ क्लोरीन एंड इट विल प्रोड्यूस NaCl प्लस NaOCl प्लस H2O, दिस इज सोडियम हाइपोक्लोराइड, दिस इज सोडियम हाइपोक्लोराइड। And if NaOH will be taken hot
concentrated. In this case, chlorine will produce, along with NaCl, it will produce NaClO3 plus H2O. Okay, this is sodium chloride. देख लीजिए कंडीशन चेंज होने पर इफ यू विल टेक NaOH एज डाइल्यूट एंड कोल्ड सो यू विल गेट सोडियम हाइपोक्लोराइड इफ कॉन्सेंट्रेटेड NaOH विल बी टेकन सो सोडियम क्लोराइड विल बी फॉर्म्ड सो ऑल दीज द रिएक्शन ऑफ क्लोरीन विथ NaOH नेक्स्ट रिएक्शन विथ ड्राई स्लेक लाइन ड्राई स्लेक लाइन ओके स्लेक लाइन मीन्स कैल्शियम हाइड्रोक्साइड सो व्हेन क्लोरीन रिएक्ट विथ कैल्शियम हाइड्रोक्साइड सो इट विल फॉर्म CaOCl फोर ट्वाइस प्लस CaCl टू प्लस H2O This is ब्लीचिंग पाउडर एक्चुअल में ब्लीचिंग पाउडर जो है वो एक ये कह सकते हैं ट्रिपल शॉर्ट है या मिक्सचर ऑफ सॉल्ट है तो ब्लीचिंग पाउडर का वो मिक्सचर है वो एक सिंगल कंपाउंड नहीं है तो ब्लीचिंग पाउडर का फॉर्मूला क्या है देख लेते ब्लीचिंग पाउडर इज द मिक्सचर ऑफ CaCl2 CaOCl whole twice and CaOH whole twice dot 2H2O. Okay? This crystal is called bleaching powder and its composition is CaCl2, CaOCl whole twice, CaOH whole twice dot 2H2O. Okay? This is bleaching powder. And on given condition or in the presence of sunlight, chlorine react with hydrocarbons and it will follow the path of free radical substitution reaction. Okay, in organic you studied about free radical substitution reaction. Okay, so when hydrocarbon react with chlorine in the presence of sunlight, okay, sunlight or ultraviolet light or high temperature. Okay, all these conditions are required for the free radical substitution reaction. So, it will produce plus HCl and further it reacts with chlorine. It depends on the concentration of the chlorine and hydrocarbon. Okay, condition pe depend karega. If you will take chlorine in high concentration or more concentration or amount of chlorine is in excess, so you will get CH2Cl2 further it will react with chlorine and it will form chloroform and after at last you will get CCl4 okay aapko is tarah se combination milega clear hai tab jab hamare paas chlorine excess hoga if you will take hydrocarbon in excess so aapko yahan tak aake reaction ruk jayegi but fir bhi kuch amount inke bhi milenge क्लियर है तो इस तरह से हमें क्लोरीन और हाइड्रोकार्बन की रिएक्शन देखनी मिली अनवाइज कंडीशन क्लोरीन एक्ट एज एन स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट ओके हाउ व्हेन क्लोरीन डिसॉल्व इन वाटर सो एक्चुअल में क्लोरीन इज इन एग्जिस्टिंग क्लोरीन इज येलोइश इन कलर ओके When we dissolve in water, so we will get the chlorine water in yellow color. Okay, so this is chlorine water. Okay, in place of plus, ठीक है, chlorine water. Clear? ये क्या हो गया? Yellow in color. येलो कलर है ओके सो एक क्वेश्चन बनता है ऑन स्पेंडिंग येलो कलर ऑफ
chlorine water is disappear. Why? Because when we dissolve chlorine in water, so it will react with water and form HCl plus HCl. Yeah, HOCl, sorry. Plus HOCl. Clear it? Ye chlorine water mein exist karta hai. This is chlorine water. ठीक है, बट हम यदि इसे ऐसे ही रखे रहने देते थोड़ी देर के लिए, सो इट इज लेस स्टेबल, सो इट डिसोशिएट, इट डिकम्पोज, इट डिकम्पोजेस एज HCl प्लस नेसेंट ऑक्सीजन. ओके, दिस नेसेंट ऑक्सीजन शोज स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एक्शन. ठीक है, सो chlorine water are in moist condition, chlorine act as a strong oxidizing agent. How? The reason is this. Clear it? So, how will you check the oxidizing action of moist chlorine? Okay? So, it oxidizes ferrous to ferric. Fe2++ H2SO4 plus Cn2. ये तो आपने Fe2+ लिया तो उसका सॉल्यूशन ही लिया ना आपने, डिसॉल्व किया तो इन एसिडिक मीडियम इट विल प्रोड्यूस Fe2SO4 होल थ्राइस, मतलब ये फेरस को उसने प्लस 3, फेरस को उसने फेरिक में कन्वर्ट कर दिया प्लस HCl. ये फेरस को फेरिक में ऑक्सीडाइज कर रही है. Ne2SO3 sulfite, this is sulfite, okay, plus H2SO4. So Ne2SO4 plus HCl. Clear? ये sulfite को sulfate में oxidize कर रहा है. And sulfur dioxide is also converted into or oxidizes into sulfuric acid. ये सल्फर डाइऑक्साइड को सल्फ्यूरिक एसिड में भी ऑक्सीडाइज कर रहा है. ठीक है, एंड वन मोर रिएक्शन, इट ऑक्सीडाइजेस आयोडीन टू आयोडिक एसिड. ओके, इसे आयोडिक एसिड में कन्वर्ट कर रहा है. So, Fe2+ oxidizes into Fe3+, sulfite into sulfate, sulfur dioxide is also sulfate, and iodine in iodate. Ion means iodic acid may change color. Okay. One more important property, most important property is chlorine in moist condition shows bleaching action by oxidation. ठीक है, ऑक्सीडेशन के थ्रू ब्लीचिंग एक्शन दिखाता है. ठीक है, क्यों? क्योंकि जो नेसेंट ऑक्सीजन है वो कलर्ड सब्सटेंस को कलरलेस सब्सटेंस में कन्वर्ट कर देता है. क्लियर है? सो एक कंपैरिजन आता है, सल्फर डाइऑक्साइड इन मॉइस्ट कंडीशन आल्सो शोज ब्लीचिंग एक्शन एज वेल एज क्लोरीन इन मॉइस्ट कंडीशन आल्सो शोज द ब्लीचिंग एक्शन, बट द ब्लीचिंग एक्शन ऑफ सल्फर डाइऑक्साइड इज टेम्पररी एंड बट द ब्लीचिंग एक्शन ऑफ क्लोरीन इज परमानेंट. वाई? Because chlorine bleaches by the process of oxidation, so it is permanent. It will be permanent. ठीक है, उसका permanent होगा. क्योंकि moist condition, suppose आपने एक cloth लिया और उसे chlorine water में bleach किया, colored था. फिर उसके बाद आप उसको dry करने के लिए hang करोगे, तो definitely वो air के contact में आएगा, तो वो तो already oxidized form था. उसका कलरलेस होना ऑक्सीडाइज फॉर्म था, तो एयर के कांटेक्ट में आके तो उसको कुछ भी नहीं फर्क पड़ेगा. बट यदि सल्फर डाइऑक्साइड से आपने उसको ब्लीच किया है तो वो रिडक्शन के थ्रू ब्लीच हो रहा है, और जैसे आप उसको ड्राई होने के लिए रखेंगे उस क्लोथ को, तो क्या होगा, वो एयर के कॉन्टेक्ट में आएगा तो रिड्यूस फॉर्म वापस से ऑक्सीडाइज हो जाएगा और वापस से वो कलर आ जाएगा उसका. ठीक है, तो इसके लिए सल्फर डाइऑक्साइड की ब्लीचिंग टेम्पररी होती है. क्लियर हुआ? नेक्स्ट कंपाउंड ऑफ क्लोरीन इज HCl.
हाइड्रोजन क्लोराइड hydrogen chloride. How will you prepare hydrogen chloride? Okay, by the action of sulfuric acid on NaCl. NaCl when react with sulfuric acid, this reaction also studied in sulfuric acid, properties of sulfuric acid. Okay, so it will produce HCl plus NaHSO4. Okay, one more reaction, NaHSO4 again react with NaCl, so it will produce HCl plus Na2SO4. Okay, all these processes are laboratory process. Okay, these are the laboratory process. Clear? And these HCl dried with the help of concentrated H2SO4. ठीक है, ये जो गैस है HCl है, इसे अपन ड्राई कैसे कर सकते हैं, हाइड्रोक्लोरिक सल्फ्यूरिक कॉन्सेंट्रेटेड सल्फ्यूरिक एसिड से. नेक्स्ट इज फिजिकल प्रॉपर्टीज. फिजिकल प्रॉपर्टीज, ओके. सो HCl एट रूम टेम्परेचर एग्जिस्ट इन गैसीय स्टेट. ओके, दिस इज कलरलेस गैस एंड पंजेंट स्मेलिंग गैस. Okay. इसकी स्मेल बहुत पंजेंट होती है, बट ये कलरलेस होती है एंड इट इज इजीली लिक्विफाइड बिकॉज ऑफ द डायपोल डायपोल इंटरेक्शन. ओके, इसके ये पोलर है मॉलिक्यूल, पोलर है HCl ड्यू टू द इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस, दैट्स व्हाई वी कैन इजीली फ्रीज इट, लिक्विफाई एज वेल एज फ्रीज इट. ऑन फ्रीजिंग इट विल अपीयर्स कलरलेस क्रिस्टल्स. इसके कलरलेस क्रिस्टल्स की वजह से फ्रीज होता है. ओके, एंड व्हेन वी डिसॉल्व इट इन water, so we will get hydrochloric acid. Okay, and it will produce H plus ion on dissolved into water, H2O plus HCl, so it will produce H3O 1 plus plus Cl negative. Okay, ye water mein dissolve ho rahi hai bahut acche se, bahut iski solubility bahut zyada hai water mein. Kyun? Kyunki ye water mein dissociate ho rahi hai. Okay, and this shows the एसिडिक नेचर. ओके, H3O 1 प्लस बनना मतलब हाइड्रोनियम आयन प्रोड्यूस होना मीन्स ये एसिडिक नेचर है. सो और कैसी मेथड है इसे चेक करने की कि एसिड है कि नहीं. सो दिस सॉल्यूशन विल रिएक्ट विद NaOH, सो इट विल प्रोड्यूस NaCl प्लस वाटर. मीन्स आपको सॉल्ट प्लस वाटर मिलेगा यदि आप इस सॉल्यूशन को NaOH से रिएक्शन कराएंगे. This shows the acidic nature of HCl. But in dry condition, it can't able to dissociate or liberate H plus ion. So, dry condition में HCl acidic nature नहीं show करता है, लेकिन moist condition में या aqueous condition में ये अपना acidic character दिखाता है, क्योंकि सिर्फ aqueous condition में ही ये अपना H plus release करेगा. और definitely जब H plus release कर रहा है, तो अपना acidic character दिखाएगा. Okay? And one more concept, if you will mix ammonia and HCl, so you will get ammonium chloride salt. So this reaction also shows the acidic nature of HCl. Clear hai? Iske lone pair hai, jo ki iske H ko attract karenge. Aur is tarah se ammonium chloride banega. Okay? And one three part of concentrated HCl and one part of HNO3 concentrated mix, so a new solution is formed, that is aqua regia. Aqua regia. Okay, so aqua regia hai kya? Generally noble metals are not react with acids or not dissolve in acids, concentrated, even in concentrated acid, but platinum, gold, ये क्या noble metals हैं, but ये aqua regia में react करते हैं, उसमें dissolve हो जाते हैं. Okay, मतलब ये इतना strong combination बनता है इनका
जिसे 3:1 के रेशियो में भी हम कॉन्सेंट्रेटेड मिलाते हैं तो वो सोल्यूशन कहलाएगा एकोरजिया। एंड इस एकोरजिया में प्लेटिनम एंड गोल्ड विल बी ऑक्सीडाइज हो जाएंगे, डिजोल्व हो जाएंगे, सिंपल अपन कह सकते हैं। सो फॉर द रिएक्शन ऑफ गोल्ड, गोल्ड प्लस एच प्लस प्लस सी एल नेगेटिव प्लस एनओ थ्री वन नेगेटिव, ओके, ये एक्वारेजिया की कॉम्बिनेशन है क्योंकि इसके और इसके एच ये है, सी एल आयन, और ये आपस में ऐसा कॉम्बिनेशन बनता है कि गोल्ड कन्वर्ट हो जाता है एयू सी एल थ्री प्लस प्लस नाइट्रिक ऑक्साइड प्लस एच टू। ये देखिए आप, ये जीरो ऑक्सीडेशन स्टेट है और यहाँ थ्री प्लस है तो ये ऑक्सीडाइज हो गया, ठीक है। सेम फॉर प्लेटिनम ऑल्सो, प्लेटिनम व्हेन रिएक्ट विद एक्वारेजिया पीटी सी एल सिक्स टू नेगेटिव प्लस एनओ प्लस एच टू, ओके। एक्चुअली में ये जो के कॉम्प्लेक्स आयन बनते हैं, सॉरी इसमें भी कॉम्प्लेक्स आयन बनेगा, इन दोनों में कॉम्प्लेक्स आयन बनेंगे, मतलब कॉम्प्लेक्स आयन बन रहे हैं यानी सोल्युबल फॉर्म में मिलेंगे आपको, ठीक है। तो गोल्ड और प्लेटिनम जैसे मेटल को भी डिसॉल्व कर लेते हैं, क्लियर, ठीक है। कंफ्यूज मत होइएगा, ये रिएक्शन मैंने पहले यहाँ पर कुछ मिस्टेक कर दी थी, सो आई हैव करेक्टेड दिस रिएक्शन। हाइड्रोक्लोरिक एसिड इज ऑल्सो डिकम्पोजेस द सॉल्ट ऑफ सम वीकर एसिड्स लाइक Na2CO3 plus HCl, it will form NaCl plus CO2 plus H2O. Okay? And NaHCO3 is also decomposed by the HCl. And again, NaCl plus H2O plus CO2. Okay? Then Na2SO3, sulfurous acid. सल्फ्यूरस एसिड का सॉल्ट है, सल्फ्यूरस एसिड इज वीकर देन HCl, प्लस HCl, सो इट विल फॉर्म NaCl प्लस SO2 प्लस H2O, ये उसमें से इनको डिकम्पोज कर दिया इसने, तो इन सॉल्ट को HCl डिकम्पोज करता है। ये सॉल्ट कौन से है, वीकर एसिड के सॉल्ट है। इज अबाउट द HCl।